658 Bikaner Yashvantpur Express from Bikaner junction to Yaswanthpur via Jodhpur, Pune is standing at platform number 1. Passengers are requested to take their respective seats. Hello guys, how are you all? I hope you are doing well. मैं हूँ ट्रेन में और मैं जा रहा हूँ बेंगलोर। अभी टाइम हुआ है 10:30। ये 3 दिन की जर्नी है, इसी ट्रेन में बिताऊंगा। तो ये पूरी जर्नी मेरी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। अभी तो नाइट है तो बाहर का सीन दिखा नहीं सकता। और ये ट्रेन है बीकानेर से बेंगलोर के लिए ट्रेन है जो नाइट में ही है। तो राजस्थान तो कवर हो ही जाता है नाइट में। अगर आप आउट ऑफ राजस्थान से हो तो आपको मैं कुछ सीनिक रूट दिखाता मैं राजस्थान का, मरुस्थल वगैरह आप देख सकते हो। अभी नाइट है बाहर। ये मेरा सेकंड टाइम है इस ट्रेन में। फर्स्ट टाइम मैं गया था 2015 में, जब मैंने कॉलेज में दाखिला लिया था बेंगलोर में। मेरे साथ मेरा फ्रेंड है अमित, वो अभी बेटा है, उसको भी मैं दिखाऊंगा और वो भी आएगा व्लॉग में। गुड मॉर्निंग गाइस, अभी बजे हैं 8:15 और हम पहुंच चुके हैं अबूरोड। तो फुल नाइट इतना अच्छी नींद आई यार, इतनी। तो अभी मैं आधा घंटा पहले ही उठा था। मैं 12 बजे सोया था और भरपूर नींद ली है आज हमने। तो गाइस अभी हम अबूरोड पहुंच चुके हैं। 2 दिन की और जर्नी है अभी तक। अबूरोड आने के बाद इतना अच्छा लग रहा है क्योंकि मैं यहाँ अपना टाइम स्पेंड कर चुका हूँ काफ़ी। मैं यहाँ रह चुका हूँ 1 महीने के लिए और यहाँ अबूरोड आता है। इतना अच्छा है। यहाँ से मैं पीछे जीप चलते हैं हम माउंट आबू के लिए। यहाँ जीप जाती है, बसें भी जाती हैं, तो मैं जीप के द्वारा जाता था। तो काफ़ी अच्छा लगता था। अभी अब मैं देख के अभी अबूरोड को इतना पुरानी यादें हैं जो ताज़ा हो रही है रियल में। यही तो है जर्नी यार। ट्रेन की जर्नी क्यों अच्छी लगती है? क्योंकि हम यार पूरा फील करते हैं यार जर्नी को। ट्रेन में जब ट्रेवल करते हैं तो बस में इतना अच्छा ट्रेवल नहीं कर सकते हैं, पूरा देख भी नहीं सकते यार। पूरा फॉग है यार। अभी क्या है, विंटर में पूरा क्लियरली दिख नहीं रहा ये अरावली, क्योंकि पूरा फॉग है चारों तरफ। फॉग आया हुआ ऊपर। नहीं तो यार समर के टाइम तो ये इतना दिखता है, पूरा विजिबल होता है। अभी विजिबल नहीं है फॉग की वजह से। लेकिन क्या सीनिक रूट है यार, मज़ा तो आ रहा है। तो गाइस अब हम एंटर कर चुके हैं गुजरात के अंदर। राजस्थान का हमने
यात्रा कंप्लीट कर ली है। अब गुजरात में एंटर अभी पालनपुर रेलवे स्टेशन। अभी इस टाइम हमने सोचा नहीं था कि इतनी भीड़ रहेगी। देख सकते हो आप, पूरा मतलब थोड़ा ही खाली है। पीछे आप सब देख सकते हो यात्री कम होंगे, लेकिन ऐसा नहीं, वाकई वही वाइब आ रहा है। उस टाइम पहले जो कोरोना के पहले टाइम था वही वाइब आ रहा है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं लगता। रियल में अच्छा लग रहा है, रियल में ये नेक्स्ट स्टेशन। गर्मा गर्म चाय बोलिए, गर्मा गर्म चाय बोलिए। सॉल्टी दाना अभी तक की जर्नी बहुत ही सुखद रही। अभी तक की जर्नी में हम सिर्फ नींद ही लेते रहे, ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड नहीं किया हमने। बी रोल्स लिए हैं। वैसे अगर ट्रैवल ब्लॉग किया जाए हिस्टोरिकल प्लेसेस का या किसी जगह को दिखाना चाहे तो उसको इतना हम डिफ़िकल्ट नहीं मानता हूँ मैं, मेरा पर्सपेक्टिव ये है। तो अभी टाइम हुआ है 9:45 और 8:50 पे या 9 बजे सोलापुर से रवाना हुई है। सोलापुर में आई थिंक आधा घंटा रुकी ये ट्रेन। नाइट में तो हम महाराष्ट्र में ट्रेवल कर रहे थे। हम शायद बड़ौदा सूरत से निकलने के बाद हम सो गए। उसके बाद नाइट हो गया। सुबह हम जगह 7:30 बजे सोलापुर में आई थिंक ये 8-8:30 बजे पहुंचती है ये ट्रेन। अभी हम कर्नाटका में एंटर कर चुके हैं। कर्नाटका है अभी, तो ये दिन की पूरी जर्नी कर्नाटका में ही है। यशवंतपुर है वो 3 बजे 3:30 बजे ये ट्रेन पहुंचेगी। मैं प्लांट बेस्ड फूड खाना चाहता हूँ। देखिए अमरूद का साइज़।
अमित आजा। मैं ये कह रहा था कि मैं प्लांट बेस्ड फूड पसंद करता हूँ, क्योंकि इसमें मिनरल्स होते हैं, वाटर भी होता है, तो हमें हाइड्रेट भी रखता है। और जब हम ट्रैवल कर रहे होते हैं तो हमें तली हुई चीज़ें का कम खानी चाहिए, क्योंकि ट्रैवल करने में हमारी बॉडी हाइड्रेट भी होनी चाहिए। लिक्विड पे हमें फोकस करना चाहिए। तो जम्पर बोलो इधर। टेस्ट करके बताते हैं आपको कैसा है। बहुत अच्छा है। फर्स्ट टाइम मेरे को पता चला कि इसको जायफल भी बोलते हैं, अमरूद को। लुत्फ उठाते हैं इस अमरूद का। उसके बाद कंटिन्यू करते हैं हम लोग। बने रहो मेरे साथ।
Guys, if you really liked this Bikaner to Bangalore journey, then do like, comment, share and subscribe to my channel, and do wait for my Bangalore vlog guys, which is coming soon. Bye bye.